जेसीबी में 5 प्रकार के ऑयलों का उपयोग किया जाता है। पहला, इंजन ऑयल। इंजन ऑयल की मात्रा जेसीबी 3DX मशीन में तकरीबन 13 लीटर बैठती है। इसमें गेज के अनुसार इंजन ऑयल को डाला जाता है। प्रत्येक सर्विस में इंजन ऑयल चेंज करने के साथ साथ इंजन ऑयल फिल्टर भी चेंज किया जाता है और डीजल फिल्टर को भी चेंज करना पड़ता है। इंजन ऑयल चेंज करने के लिए 500 घंटे की अवधि होती है। हर 500 घंटे के बाद इंजन ऑयल को चेंज करना पड़ता है। जेसीबी मशीन में 15W40 इंजन ऑयल का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर करने की कोशिश भी जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।